अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद वकास है। मैं सरगोदा से हूँ और मैं बैच का स्टूडेंट हूँ और मेरे साथ ये सब स्टूडेंट बैठते हैं। और मेरे पास एक मोबाइल आया था जिसमें आवाज़ के साथ शोर दे रहा था, स्पीकर और बेस वगैरह। तो मैंने बहुत ट्राई की, मुझसे नहीं हुआ। अब मैं सर के पास लेके आया हूँ, इंशाल्लाह सर ठीक करके और हमें बताएंगे कैसे ठीक होता है। हाँ, जज़ाकल्लाह खास भाई। हाँ जी, जवान हो, तैयार हो? अच्छा जी। ये इसको हम बेड साउंड प्रॉब्लम कह सकते हैं कि साउंड क्या हो रहा है, खराब हो रहा है। कुछ फोनों में ज्यादा खराब होते हैं, कुछ में कम खराब होते हैं। इजाफी लाइटें बंद कर। तो सबसे पहले इसके साउंड चेक करते हैं। फोन तो ऑन है, तो इसके साउंड में आपको चेक करवा रहा था। देखते हैं कितने हद तक ये खराब है। उसके बाद बेड साउंड पे हमने जो कि ऑडियो सेक्शन पढ़ लिया, तो उस पर बात की। इसमें जो जो मसले आते हैं डायरेक्ट आपको बताए कि इस लाइन से आते हैं, सही, क्योंकि पहले से हमने किया है ये मसले। अभी यहाँ पे हम मिला लेते हैं 335। पहले तो ये साउंड नोट कर ले। मैं माइक इधर करता हूँ। ये तो तकरीबन सही है। जब ये इसमें मसला होता है ना, तो जब आप कॉल डायल करोगे तो ऐसे कुछ रेडियो जैसे साउंड शुरू में होते हैं, या जब कट करते हो तो लास्ट में देखो कुछ कुछ कुछ। Good evening. शाम बखैर। Welcome to YouPhone. YouPhone कॉल करने का शुक्रिया। आपका मौजूदा बैलेंस है 0.2 रुपए और इसके देखो, जब कॉल जैसी मिलेगी ना, शुरू में थोड़ा सा बेड साउंड होगा। दोबारा वो लाउड स्पीकर करना भूल गए, नोट करना है। ये देख रहे हो? गुड इवनिंग, शाम बखैर, वेलकम। और कान के स्पीकर पे कर ले, वो स्लो है तकरीबन से। यूट्यूब यूट्यूब कुछ प्ले कर लेते हैं। वाईफाई के साथ कनेक्ट है इसका, इनका अपना स्पॉट है। आँखों से देखा नहीं है मगर हमने आँखों से देखा नहीं। तकरीबन शोर है लेकिन कम शोर है, सही है। ये ना ज्यादा देर इसलिए नहीं चला सकते, कॉपीराइट आ जाता है यूट्यूब में। तो ये मसले कॉपीराइट डायरेक्ट आ जाता है। यहाँ पे देखते हैं अपना जो कौन सा है, ये देखो काफी हद तक बेहतर है। लेकिन कल में ये है कि ज्यादा। गुड इवनिंग। चलो देखते हैं, हम अपने ट्राई करेंगे। बाकी अगर यूनिट इसका चेंज है, यूनिट अपना नहीं है। यूनिट अगर आप देखो ये चेंज है, ये देख रहे हो, ऊपर वो जाली भी नहीं है और यूनिट अपना नहीं है। तो ये मसला या तो इसलिए आता है कि यूनिट चेंज हो या सब पीसीबी चेंज हो। तो मॉडल ओपन करके मैं आपसे पूछता हूँ कि किस लाइन पे हमने काम करना है। कौन सा मॉडल? हॉट 12। हॉट 12 भी कौन सा? देख ले सेटिंग से, पता है जी, सादा। सादा है। अच्छा, हम अगर सेटिंग में जाए ना, इसमें जब मैसेज आता है तो वाकई साउंड में है मसला है। सेटिंग में जाएंगे और देखेंगे अबाउट फोन। तब तक इसको ओपन करते हैं, ये सादा को। और यहाँ पे हम रिंगर स्पीकर और माइक। इसको खोल के देखते हैं, ऐसे मैच करते हैं। अच्छा, कैसे मैच करेंगे? इसका आईसी देखेंगे। ये आईसी लगी है MT 6358W।
6358 WIC लेंगे। इसके पास 9 कॉयल होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देख ले, इसमें IC अलग अलग है, 6357 CR, तो ये नहीं है। हॉट 12 में कौन सा दूसरा NFC वाला देखते हैं, जैसे NFC है नहीं। हम यहाँ पे मॉडल देखते हैं, 6817 लिखा है, X6817, ये वाला हुआ है। ये तो हमने देखा नहीं, 16 देखा था। अच्छा, फिर से हम आएंगे ईयर, स्पीकर और पास। आपने भी देखना है तो उधर बैठ सकते हो, टेंशन नहीं। इधर से नजर आ रहा है तो सही है, आ रहा है, समझ रहे हो। ये हो गया हमारे पास से। इसको क्लोज करके यहाँ पे देखते हैं, IC मैच हो रहे 6358 में। ये निशानी है कि ये खाली जगह, सही है। इसका ये हो गया ऑडियो पी है। अभी सबसे पहले इसको कोडेक फ्रीक्वेंसी देगा तो तभी जाके ये क्या करेगा, बूस्ट करेगा। तो इसके अगर इनपुट में देखे तो इन्होंने एक लाइन मार्क किया है, ये देख रहे हो, लो लो पॉजिटिव, नेगेटिव मार्क ही नहीं किया है। और इसका जो नेगेटिव लाइन होता है वो ऑडियो रेफरेंस नेगेटिव होता है, जो मेन लाइन है उन्होंने मार्क ही नहीं किया, सही है। ये अभी ऑडियो पीए का इसके रिक्वायरमेंट क्या है, VPH और इनेबल। तो इन्होंने इनेबल की जगह क्या लिखा है, कंट्रोल, सही। तो कंट्रोल नाम हो सकता है ना, ये सारे नाम आपको क्या किया है, लिखे हैं। तो ये आएंगे जब इनेबल आएगा। और ये तो अभी इस सूरत में हमने इसको चेक ही नहीं करना है, क्यों, क्योंकि ये तो चल रहा है, काम कर रहा है। हमने जो भी चेक करना है ना, वो ऐसी लाइन चेक करना है जो इसके और हैंड फ्री के दरमियान मुश्तरक हो, ऐसी लाइन हमने चेक करनी है। और वो कौन सा लाइन है, नेगेटिव। अभी अगर हार्डवेयर सोल्यूशन कोई सिर्फ हार्डवेयर सोल्यूशन पे चलेगा तो इस फोन को रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। ये गए इस यहाँ पे चले गए, रिंगर और स्पीकर एक साथ लगे, तो ये आपको बताया कि किस तरह काम करते हैं। अभी ये हार्डवेयर सोल्यूशन से बात नहीं बनी, तो हम जाएंगे लेआउट स्कीमेटिक्स। अच्छा, लेआउट स्कीमेटिक्स में दो चीजों को हम कॉपी कर सकते हैं, या तो इसको और या ये B2B कनेक्टर इसको, ठीक है। तो कौन से कॉपी कर ले आप बताओ, ऑडियो पी है। अच्छा, ऑडियो पी है। कोडेक इसका लगा है पावर के अंदर, इसमें देखो अभी इनपुट की लाइन क्या है, तो इनपुट पॉजिटिव, इनपुट नेगेटिव, सही है। और यहाँ पे देखो नेगेटिव के साथ क्या टच है, ये नेगेटिव, हाँ, ऑडियो रेफरेंस, और हमें यही लाइन चाहिए, सही है। इसको अगर हम देख ले, इधर डबल क्लिक किया, देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये यहाँ से टच है B2B कनेक्टर से, देख रहे हो, नीचे भी क्या क्या हो गया, चला जाएगा, ये देखो। और साथ में कौन सा एंटीना टच है, अभी अगर हम इसको ग्राउंड नहीं करेंगे तो FM की कुछ फ्रीक्वेंसी हमें डिस्टर्ब करेगी, और हैंड फ्री की कुछ फ्रीक्वेंसी उधर जाएगी, तो तब भी हम क्या होंगे, डिस्टर्ब होंगे। हैंड फ्री कहाँ से टच होती है, एंटीना से, सही, एंटीना से टच होते हैं, तो उधर से भी फ्रीक्वेंसी आएगी ना, वो हमने कोडेक को देना और फिर क्या करना है, यहाँ पे सुनना है। इस लाइन से सारा ही मसला बनता है, क्योंकि ये हैंड फ्री पावर जो पीए है इनके दरमियान कनेक्ट है, दोनों के दरमियान कनेक्ट है, तो मसला इसी से बनेगा। जो बंदा मिसाल तौर मेरे और अब्दुल मलिक की दोस्ती है, अभी बीच में कोई और आ गया जो इसके साथ भी दोस्त है, मेरे साथ भी दोस्त है, तो जब भी बिगाड़ पैदा होगा तो उसकी वजह से ही होगा। आपको कहेगा कि भाई ये इस तरह बोल लिया, और मुझे कहेगा कि इसने इस तरह बोल लिया, तो फिर उसी दिन हाथ बनता है, फिर मसले यही निकलते हैं, हमारा चैनल मुड़ गया, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है, हाँ, ये बीच वाला हाथ हमेशा इसको क्या करना चाहिए, पकड़ना चाहिए टाइम से, हाँ हाँ, वरना नुकसान होगा। इंडिया से इतने काले आ रहे हैं, इंडिया से, बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से, ये आपने चैनल क्यों बंद किया, लोग कह रहे हो, इतने लोगों को परेशानी है। हम तो यहाँ बैच पढ़ रहे हैं ना, हमें पता नहीं चलता,
वो मुझे कल सीओ साहब ने अपना मोबाइल दिखाया कि ये देखो ये इतने काले इंडिया से आ गए, इतने मैसेजेस। लोग कह रहे हैं कि क्या हो गया, इन्होंने चैनल बंद किया ना एकदम से 6 साल का हो गया बंद। अभी देखो उसके बाद हमने नेक्स्ट किया, ये कनेक्ट है ऑडियो डिपार्टमेंट से, जो कोडेक डिपार्टमेंट है ना पीएम के अंदर, ये पीएम है, ये देख रहे हो 6358W, इसी के साथ कनेक्ट है ये। और साथ में क्या है, हैंड फ्री स्पीक लेफ्ट और राइट, तो मतलब ये हैंड फ्री से भी टच है और ये ऑडियो पीएस से भी टच है। ये देख रहे हो ऑडियो पीएस से भी टच है, ये ऑडियो पीए है, ये दो इनपुट के हो गए। इन्होंने एक इनेबल लाइन दिया है, ऑडियो पी इनेबल शट डाउन लिखा है, क्योंकि इनेबल की वजह से ये ऑन भी होता है और बंद भी होता है। और ये दो बीटीएसटी हो गए बूट कैप्स, और यहाँ पे हो गया वीपीएच, और ये हो गया हाँ पीवीडीडी, ये पीएमआईडी की तरह ऐसी जरूरत को ग्राउंड करेगा और इधर से आउटपुट निकल जाएगा। तो ये लाइन बिल्कुल इन्होंने बर्नियों में बार की नहीं की, तो अब इसको हमने ग्राउंड करना है। एक तो इधर से ग्राउंड कर सकते हैं, सही, इसमें ये जो कैप लगा है, कैप इन्होंने एनसी लिखा है। नेक्स्ट करते हैं, तो ये जो कॉइल लगा है ना, ये कॉइल, कॉइल की जगह देखो आर भी लिख सकता है, क्योंकि 0 हेनरी का कॉइल हो या 0 आर का रजिस्टर हो, एक दूसरे की जगह में इसको क्या कर सकते हैं, तो इसको हम देखते हैं। हर बार जो बेड साउंड का मसला है रिफरेंस से नहीं होता, इसके लिए एक और लाइन भी है जो मैंने आपको बताया है ना, नीचे जंपर लगाना है ऊपर से। अभी ये लगा है इधर, अगर हम देखें ऑडियो पी है इधर, ये वाला इधर टीवीएस जो डबल लगा है डायोड 3 पिन वाला, उसके बाद ये रजिस्टर फिर कैप और फिर ये लगा है। तो सबसे पहले ये देखते हैं इस कोने में, ये हो गए, ये हो गए, ये हो गए, ये इसको हमने क्या करना है, ग्राउंड सैंपल सही, कैपेसिटर से टच है बिल्कुल, ये देख रहा, इसको हमने करना है ये चौक कैपेसिटर से टच है, तो कैपेसिटर को भी ग्राउंड कर सकते हैं। तो मैं बैटरी डिस्कनेक्ट करके फिर देखता हूँ, लेकिन हमें साउंड का पता ऐसे नहीं चलेगा, हम रिंगर को चला के इसको ग्राउंड करके देखते हैं, ताकि साउंड के डिफरेंस हमें क्या हो जाए मालूम। इस तरह कर लें, तो पहले हमें रिंगर को यहाँ से टच करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तो पता नहीं चलेगा कि भाई साउंड सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये हम लगा लेते हैं इस रिंगर को यहाँ से, फिर हम जंपर हटा देंगे, ये एंटीना टिप के साथ इसको जंपर कर लेते हैं। एंटीना के ऊपर की जगह अगर सोल्ड ना हो तो नीचे कोई टेंशन नहीं है, ये ऊपर फिर जंग बन जाता है, ये वाला नहीं है एरिया। हाँ, तो इसको सोल्ड कर लेते हैं यहाँ से। उसके बाद ऑन करके इस लाइन को ग्राउंड करके देखते हैं कि कोई साउंड में कोई फर्क आ रहा है कि वैसे इसमें चर कम है, ज्यादा होती ना तो फिर अच्छे से समझ में आता। बहरहाल यही जगह है, इनसे होता है, कोई और है नहीं। एंड्रॉयड में लाइनें ज्यादा है, लेकिन मसले कुछ खास लाइनों से आ रहे हैं बस। चार्जिंग के मसले, एरर के मसले ज़्यादातर थर्मल से, आईडी से, बस इन कुछ चीज़ों से। इस तरह रिंगर के मसले कुछ खास खास जगहों से आ रहे हैं। ये जो मसले आपके सामने किए हैं ना इस बेल में, ये भी अगर आपको याद हो गए है ना, तो मार्केट में आप जैसा कारीगर इंशाल्लाह नहीं होगा। इंशाल्लाह, ठीक है, अगर ये भी याद हो गए पूरा, तो हमने जो इल्म दिया है वो तो पीडीएफ और स्कीमेटिक्स जो पढ़े वो तो अलग चीज़ है ना, हाँ, वो तो इंजीनियरिंग लेवल है ना। आपके डिप्लोमा पे तो इसलिए इंजीनियर लिखा जाएगा, और आपको इंजीनियर वाले शर्ट भी पहना दिया ना। हाँ, कोई नहीं, ड्यूटी के टाइम सही है। अच्छा, अभी एक रिंगर हमने कनेक्ट किया, दूसरा नीचे है उसको तो कनेक्ट ही नहीं किया। अभी ऑन करके फिर से लगा लेते हैं कुछ, और उसके बाद देखते हैं। वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा, बंद हो गए उधर से देखना। नहीं।
हाँ सही है, कनेक्ट हो गया। दोबारा यूट्यूब में जाके कुछ प्ले करते हैं। इंटरनेट स्लो है, बाकी सर्चिंग हो रही है। ये देख रहे हो, सर्चिंग हो रही है। कुछ प्ले करते हैं। नेट चल रहा है आपका? जी सर। हाँ लेकिन है, सिग्नल आ रहा है, वाईफाई सिग्नल आ रहा है, वो एंटीना से बूस्ट हो जाएंगे। अभी ये देख लो, दो सिग्नल लो आ रहे हैं। चार तो कनेक्ट हो गया हम लोग। चार कनेक्ट हो गए आपके साथ? हाँ जी। S25 अल्ट्रा नहीं आ रहा, 25 क्योंकि रेंज थोड़ा सा आया। ये बाकी इसके साथ आकाश के साथ जो लगे है वो अपना थोड़ा देर के लिए क्लोज कर ले भाई। खेल खान बंद कर दिया। अच्छा, एक आ रहा है हमाद S25 अल्ट्रा, ये कोड क्या ओ? हाँ अभी ये सही है, इसका स्पीड नेट ओपन हो गया। सिंगल स्पीकर चलेगा। हाँ सिंगल। चेंज हो रहा है, ये देखो, चर चर सुन रहे हो? मैजिक कर रहे हैं। चलो ये काम तो इंशाल्लाह हो गया। जंपर सर को कह रहे हो भाई? अच्छा, इसको जंपर क्या कर लेते हैं, लगा लेते हैं। उसके बाद हम इस पे हैंड फ्री भी चेक करेंगे। अब्दुल मलिक अपना हैंड फ्री दो, क्योंकि मसला तो आ सकता है ना। या तो ये है कि सिर्फ एफएम गायब हो जाएगा। एक साइड ग्राउंड, ये सही है, लेकिन इसको ग्राउंड करेंगे लोग कहेंगे कैपेसिटर ग्राउंड किया। कैपेसिटर शॉर्ट कर लिया। कैपेसिटर के एक सिरा ग्राउंड के साथ टच है ना, तो इस कैपेसिटर को हम क्या कर लेते हैं, आपस में ही शॉर्ट कर लेते हैं। बाकी कैपेसिटर को हम बाईपास नहीं कर सकते, ये तो ग्राउंड कर रहे हैं ना, इस वजह से। ये कैपेसिटर इसके साथ टच है और कैपेसिटर का एक सिरा ग्राउंड है, तो हमने पूरी कैपेसिटर के ऊपर क्या कर दिया, टोपी पहना दी इसके। हाँ कैपेसिटर को टोपी पहना दी। हाँ फिर से देखते हैं अभी इंशाल्लाह साउंड क्या होगा, बेहतर होगा। ये चार्जर का मसला जब आया आया ना, तो इसने लोगों को बहुत परेशान किया था। अभी देखो, पाकिस्तान के अपने इंस्टीट्यूट भी होने चाहिए, अपने यूट्यूब चैनल पे होने चाहिए। वजह क्या है कि ये जो जी लोकल यूनिट आ रहे हैं ना, ये सिर्फ पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इन इलाकों में हो रहे हैं। बाकी बाहर मुल्क में ये नहीं है, इंडिया में लोकल यूनिट नहीं है। तो किसी भी इंडियन चैनल्स ने चर्चर के ऊपर वीडियो नहीं बनाया। अभी अगर पाकिस्तान के अपने चैनल नहीं होंगे
और उनके पास ये मसले नहीं आएंगे तो हम कैसे हल करेंगे। इसी तरह इंडिया वालों के लिए अपने चैनल भी जरूरी है, हमारी भी जरूरी है, लेकिन अपने भी, हमारे लिए अपने भी जरूरी है, उनकी भी, इस तरह नहीं कह रहे। लेकिन ये है कि अपने चैनल्स पाकिस्तान के लिए जरूरी है। तो आप भी मेहनत करो, जो चीज़ आपको अच्छी लगी वीडियो बना के दूसरों को साथ शेयर किया करो। जब शुरू में मैं ये चीज़ें शेयर करने लगा ना, लोगों ने मुझे कहा आप कमाई कैसे करोगे, आप तो सब कुछ शेयर कर रहे हो। ये देखो आज इधर भी जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोग मोहब्बत देते हैं, बहुत ज्यादा मोहब्बत देते हैं। और ये क्या हो गया कि इल्म बांटने से बढ़ता है। जिस दिन से इल्म बांटना शुरू किया ना, कम नहीं हुआ है। अब कभी इल्म कम, मसले बना के शेयर किया करो, लोगों के साथ शेयर करेंगे। हाँ बिल्कुल, क्या है ये फर्क पड़ा है। ठीक हो गया, बिल्कुल हैंड फ्री भी उठा है, लेकिन हैंड फ्री में साउंड नहीं है। डिटेक्ट का लाइन तो सही है, एक साइड इस वैसे ये सही है। किसी के पास दूसरा मोबाइल है जो इसमें ये चेक करना। अगर हैंड फ्री में साउंड नहीं आ रहा है तो इसकी भी हमें पता है, क्योंकि रेफरेंस की लाइन से ही आ रही थी, वो लाइन हमने कट कर ली। सही है, वैसे हैंड फ्री चेक करो। साउंड तो क्लियर है। अगर हम हैंड फ्री भी साथ चलानी, हाँ, हैंड फ्री भी चलानी हो तो हैंड फ्री भी चला के देना है तो फिर ओरिजिनल यूनिट लगाना पड़ेगा। सही है, यूनिट क्या करना पड़ेगा, वो लगाया था। हाँ। वैसे हैंड फ्री, हाँ हैंड फ्री खराब है। हैंड फ्री क्या है, खराब है। जब डिटेक्शन हो गई तो इंशाल्लाह क्या होगा, चलेगा। लेकिन एफएम अगर वो चलाएंगे तो एफएम चलने वाला नहीं है। सही है, एफएम की जो फ्रीक्वेंसी आएगी वो कोडेक तक जाएगी ही। सही है, ये क्या जाएगा। अपना हैंड फ्री जैसा कि आपने देखा, सर ने ये हमें मसला समझाया भी और कैसे हल किया, या आप सबसे शेयर भी किया। माशाल्लाह, अल्लाह पाक सर को इल्म में और इजाफा दे, और अल्लाह पाक हमेशा सलामत रखे हमारे लिए, हमारे लिए। और सर की मोहब्बत में एक शेर है, बहुत छोटी सी हसरत है, बहुत पाकीज़ा चाहत है, तुम्हारे रूह बरू आकर, मेरी जाँ बावजू आकर, गवाह करके सितारों को, गगन के सब किनारों को, फकत इतना सा कहना है, हमें तुमसे मोहब्बत है, हमें तुमसे मोहब्बत है। चलो जी, जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद।